Hi guys, my name is Pinku. क्या आप लोग भी ऐसे वॉइस बनाना चाहते हो? तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, गूगल के अंदर आ जाना है। तो उससे पहले आप लोग सभी को राधे राधे। एंड आप लोगों को गूगल पे आने के बाद आप लोगों को सर्च करना है देसी वोकल। एंड देसी वोकल सर्च करने के बाद आप लोगों के सामने ऐसा इंटरफेस आएगा एंड उस लिंक पे क्लिक कर देना। एंड लिंक पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को जो साइन इन करने का ऑप्शन मिलेगा, साइन इन कर लेना। एंड उसको साइन इन करने के बाद आप लोग नीचे देख सकते हो बहुत सारे ऐसे वॉइस है। एंड मैंने जो वॉइस सुनाया है उसका नाम है इनहैनर। तो आप लोग जाकर सुन सकते हो। तो बाय बाय।